देखिए ये है यहाँ का इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट जो बहुत ही मस्त तरीके से बनाया गया है, जो बहुत ही अच्छा म्यूजिक देता है। आप लोग को सुनाएंगे वो, ये आपको दिखाते हैं किस तरह से ये बजता है, इसका किस तरह से बनाया गया है। इसको बहुत ही अच्छा आवाज़ करता है ये।